वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। संगत जी जिहड़ी तुसीं वीडियो देखी जाते हो ये पिंड अब्दुल्लापुर दी है। अब्दुल्लापुर दे गुरु घर च पानी भर आया सी। उत्थे साडे ओढ़-मोड़ दे MLA जसवीर सिंह जी राजा गिल पहुंचे सी। उन्होंने गुरु घर च अरदास करके गुरु साहिब के पवित्र सरूप नूं सुरੱਖਿਅਤ थां ते पहुँचाया। तो इस नेक काम लई असीं उन्हां दा तहे दिलों धन्नवाद करते हैं। तो नाल ही असीं वाहिगुरू पास अरदास करते हैं कि अकाल पुरख सच्चे पातशाह उन्हां नूं चढ़दियां कलावां बख्शण। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।